अगर आप भी चाहते हो कीबोर्ड की अपनी स्पीड बढ़ाना 40 से 45 वर्ड, तो वीडियो के लास्ट में आपको एक लिंक मिलेगा, आपको उस पर क्लिक करना है। जैसे क्लिक कर जाओगे आपके सामने एक लॉन्ग वीडियो चल पड़ेगी। अगर आपने वह वीडियो पूरी देख ली 7 मिनट की, तो मैं गारंटी के साथ कहता हूँ आपकी टाइपिंग स्पीड 40 से 45 वर्ड प्रति मिनट बढ़ जाएगी। आपको बहुत फायदा होगा। सरकारी नौकरी और प्राइवेट जॉब्स में भी आजकल कीबोर्ड की टाइपिंग मस्ट हो चुकी है। तो जल्दी जाकर उस पर वीडियो पर क्लिक करो, जो वीडियो आपके सामने आ रही है, इस वीडियो पर जल्दी क्लिक करो, क्लिक करो, क्लिक करो। एक नई वीडियो खुल जाएगी।